IVM. You are listening to the Kahaaniya podcast. Kahaaniya is a series of open mic storytelling events organized by Tape a Tale. The stories you're about to hear were recorded live. They are told by the people who've lived them. This week, we feature two of these very special and unique tales. Our first story is by Aishwarya Mohanraj, and it's called My Badass Grandmother. So, people have siblings. I had a grandmother. Along with a wife, my dad got a sass, free, free, free. She was a person like nobody else. Probably the most nonchalant, disinterested and witty person I have come across. I think the only thing she was actually passionate about was to get me and her daughter to drink milk. That's it. Do you think she had her priorities wrong? I know so. My mother has always been the ideal daughter. Came first in class, took tuitions, helped out at home. My nanny, on the other hand, would go into the kitchen and add salt to the kheer because she could. Her husband, my grandfather, left my nanny when my mother was 5. My nanny arrived at her mother's place with 2 daughters and started her own pathology lab. Fiercely independent. You'd think she'd be bitter about marriage and men, right? Think again. I once happened to ask her if she ever loved her husband. Her reply I shall never forget. Ashu, my husband was not a bad person. The circumstances were bad. I know for a fact that she actually believed this because when her husband passed away 28 years after he left her, she went to his funeral and hugged and consoled his 3rd wife. My nanny contracted diabetes and Parkinson's when I was 4. Now this is a deadly combination to have because the first disease requires you to exercise while the latter will restrict your motor movements. As time passed, my nanny's health deteriorated and soon she became my baby whom I would feed, bathe and clothe. Yet her sense of humor was exceptional. She once took my bra which was lying on the bed and wore it over her nightie. I asked her what she was doing and she said, and I quote, "I need a bra so that these don't sag." Yet another time I asked her if she approved of homosexuals. Quite emphatically, she said yes. I was a little taken aback, so I asked her the meaning of the term. She said with a straight face, "To have sex at home." You know how your nanny insisted that you must talk in your mother tongue? My nanny was the bang opposite. She wouldn't speak in any language other than English, ever. So much so that our maid, who failed her English paper in the 10th standard, scored a 72 on her 2nd attempt. All because my nanny refused to talk to her in any other language. Eventually, we hired a new maid who spoke nothing but Marathi. One day, my nanny wanted to use the loo, so she told the maid, "Please take me to the washroom, I want to pass urine." The maid obviously didn't understand anything and replied with an eloquent, "Huh?" This went on for a while with my nanny finally realizing that bladder relief takes precedence over language. So frustrated, she yelled, "Humko pisab karne ka hai." Eloquent. My nanny was a badass. She told me I could have premarital sex, but I must eventually get married. Every time I fought with my parents, I went and ran. Actually, I ran to her room and slept next to her and complained about her daughter and son-in-law. She listened to my entire rant and at the end of it, she asked me to get her an orange because she was hungry. She could recite every nursery rhyme ever known to man and even taught me a verse of Jack and Jill that I was unaware of. Up Jack got and home he trot as fast as he could caper. My nanny passed away in September 2014.
She was a funny, kind, and loving soul who could make you laugh with her straight-faced remarks. She was my most trusting confidant and probably the only baby I'll ever love and cherish. I miss her every day, but I always chuckle when I think of her up in heaven with a bra over her nightie, singing Twinkle Twinkle Little Star, How I Wonder What You Are. Stay tuned, because we have one more great story for you after this break. Over 47% of online users in India have experienced harassment at some point. So if it's two of us inside this recording studio, chances are pretty high that one of us has faced abuse at some point. How do we tackle this? What do we need to do better? Come, let's learn together. Join me on Akanksha Against Harassment at IVM Podcast every Thursday. Let's learn how to make online a safe place together. Welcome back to the Kahaaniya Podcast. The next story is by Mohammed Sadriwala and it's called Proud to be Born in India. Kahaani ka jo unwaan hai wo hai hame fakhr hai ki hum Hindustan mein janme hain. To ye kahaani do auraton ki hai. काफी करीब है हमारे घर से हमारी बड़ी अम्मी की कहानी है तो वो और उनकी छोटी बहन वो दोनों हिंदुस्तान से काफी दूर एक मुल्क है इराक वहां पे नजफ अशरफ करके एक जगह है जहां पे मौला अली के रोजे हैं मौला अली प्रॉफिट मोहम्मद के सन इन लॉ थे तो वहां वो गए थे दोनों उनका कुछ 5 दिन का टूर था तो 2-3 दिन टूर के खत्म हो चुके थे तो नॉर्मली जैसे जैसे भी वक्त बढ़ता जा रहा है तो जायरीन के जो फुटफॉल्स है काफ़ी इंक्रीज होते जा रहे हैं तो उन्होंने सोचा कि हम दोपहर के वक्त जाएंगे जिस वक्त गर्दी कम होगी तो उन दोनों ने डिसाइड किया दोनों बहनें अपने होटल से तैयार होके होटल से हरम का जो रास्ता है बीच में गली और बाजार आता है जहाँ पे काफ़ी सारे दुकानदार और दूसरे स्ट्रीट हॉकर्स वो सब चीज़ों को बेचते हैं तो दोनों चल रहे थे कि अचानक से उन्हें उनके कानों में एक आवाज़ आई वो एक बच्चे के वहाँ से पसार होके गए 12 साल का वो लड़का था गोरा था दुबला पतला था चेहरे पर धूल जमी हुई थी कपड़े उसके थोड़े खस्ता से थे वो जोर जोर से कह रहा था लोगों से कि टी शर्ट ले लो वो अरबी जबान में कह रहा था दो बहनों में से एक को अरबी जबान आती थी तो कह रहा था टी शर्ट ले लो 5 टी शर्ट सिर्फ 2000 इराके में इराकी वहाँ की करेंसी है तो बहनों ने डिसाइड किया कि चलो ठीक है जाके देखते हैं तो जाके देखा चेक करने लगे फिर दूसरी बहन ने कहा कि चलो हमें देर हो रही है हम रोजे की तरफ निकलते हैं वो दोनों चलने लगी तो बच्चा दौड़ा दौड़ा पीछे आया आके कहा क्या हुआ आप बताइए आपको कितने में चाहिए तो दोनों बहनें एक दूसरे को देखने लगी दोनों ने वार्तालाप किया कि अब पूछ रहा है तो कितना दाम बताए तो एक बहन ने कहा उसमें से कि हम तुम्हें 1000 इराकी देंगे ये 5 टी शर्ट के लिए तो बच्चे ने कहा नहीं 1000 तो बहुत कम है उससे मुझे कोई मुनाफा नहीं होगा मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा 1700 इराकी कर दूंगा दोनों बहनों ने गुफ्तगू की फिर उसमें से एक ने कहा कि इतना बुरा भी नहीं है कपड़ा अच्छा है चलो ले लेते हैं फिर दोनों पीछे उसकी लाड़ी की तरफ आए कपड़े को देखने लगे देख लिया सिलेक्ट कर लिया उसके बाद पैसे देने की बारी आई तो पैसे दिए तो लड़के के चेहरे पर एक रौनक सी आ गई मानो वो धूल मिट्टी जो मुफलसी सज रही थी वो कहीं गुम सी हो गई दोनों में से एक ने पूछा कि क्या बात है बहुत खुश हो लगता है दिन की बिस्मिल्लाह अभी हुई है तुम्हारी वो दोनों एक व्यापार वाले परिवार से आती थी उन्हें पता था कि मैं खुद एक मेरा अब्बा है उनकी एक छोटी सी दुकान है तो मुझे पता है जब दिन की जो पहली बोनी होती है उसका एहसास क्या होता है उसकी अजमत क्या होती है बहुत से बार ऐसे भी दिन आते हैं जब कोई व्यापार नहीं होता है तो तंगी भी पता है तो बच्चे ने कहा कि नहीं मैम दिन की पहली बोनी नहीं हुई है हफ्ते की पहली बोनी हुई है ये सुनकर दोनों को एक थोड़ा ठहराव सा लगा कि ठीक है फिर उनमें से एक ने पूछा कि तुम्हारे घर में कौन कौन है तो उसने कहा मैं हूँ अम्मी है और एक छोटी बहन है मैं काम करता हूँ और पैसे जो आते हैं उससे छोटी बहन को फिर स्कूल भेजता हूँ तो बहनों में से एक बहन ने कहा कि तुम्हारे अब्बा तुम्हारे वालिद नहीं हैं
तो बच्चे ने कहा कि बहुत दिन पहले यहां से दूर हमारे गांव में कुछ लोग आए थे, लंबे से थे, काले कलर का कपड़ा पहन के आए थे, आए और बाबा को यहां पर माथे पर गोली मार दी। सुनते हो जब बाप को कुछ लगी है तो कलेजा फट जाता है, वो गिरता भी है तो कलेजा फट जाता है। उस बच्चे का आलम तो देखो जिसने अपने 12 साल का बच्चा जो अपनी माँ का हाथ पकड़ के, बहन का हाथ पकड़ के देख रहा है कोई आता है और उसके माथे पर यहाँ गोली मार देता है। वो सुनकर दोनों का कलेजा ढहल गया। एक बहन ने कहा आप रुकिए मैं आती हूँ। वो दौड़कर होटल में गई, कमरे में उनके पास काफ़ी सारे स्नैक्स और फ्रूट्स थे जो उनके पास थे, तो वो पूरा झोलना भर के लेके आ गई। वो लेके आए और उसने उस बच्चे को दे दिया। अब हमें जब मिलता है तो हम खुश होते हैं, हम बोलते हैं क्या क्या है खाने में देखेंगे, मगर एक जिसे खाने की असमत सही पता होती है वो देखकर पहला जुमला ये कहता है कि ये तो मेरे एक हफ्ते का खाना हो गया, माँ आज बहुत खुश होगी। ये सुनकर दोनों को बड़ी खुशी हुई। हमारे धर्मगुरु सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन कहते हैं कि दुआ से बड़ी कोई दौलत नहीं है दुनिया में, दुआ से बड़ी कोई दौलत नहीं है। और एक जब निवाला उतरता है हलक से और पेट में जाता है तो दुआ यहां से निकलती है। तो वो दे दिया था। उसके बाद बच्चा कहता है कि मैं दुआ करूंगा मौला अली से जिसके तुम दर पे आए हो कि वो तुम्हारी दुआएं सारी जल्दी मंजूर कर दे। सुनकर दोनों बहुत शौक हो जाते हैं और दोनों चलने लगते हैं। चलते हैं तो उसमें से एक बहन दूसरी बहन को कहती है कि आज अपने इस वतन से दूर यहाँ पर आए हैं तो हमें हमारे हिंदुस्तान की अजमत पता चली है क्या है। शुक्र है कि हम हिंदुस्तान में पले हैं, बड़े हैं, रहते हैं। मैं जानता हूँ कि पिछले महीनों से या कुछ सालों से काफ़ी मसाइल हुए हैं जिसके कारण हम सबके ख्याल थोड़े बदल चुके हैं, मगर मुझे उस शख्स का नाम तो याद नहीं, कोई अंग्रेजी के बहुत बड़े ऑथर है, वो कहते हैं कि ब्यूटी लाइज इन द आई ऑफ बीहोल्डर। अगर आप ही आपके वतन में खूबसूरती नहीं देख सकते तो कोई दूसरा क्या देखेगा। उस बच्चे के पास ना छत थी ना खर था, फिर भी उसे परवरदिगार पे भरोसा था कि जो भी है वो उसके लिए इनफ है। मैंने जब ये कहानी सुनी, मुझे सुनाई गई थी, छोटा सा वाक्य मुझे बताया गया था, मुझे फख्र महसूस हुआ कि मैं हिंदुस्तान में जन्मा हूँ, और मुझे उम्मीद है कि आज आपको भी फख्र महसूस होगा कि आप हिंदुस्तान में जन्मे हो। That was the Kahaaniya podcast. If you have an amazing personal story that you want to share with the world, send in your stories to contact@tapeatale.com or on WhatsApp at 799-202-9939. If you want to dive into some more awesome stories, check us out on tapeatale.com as well as on Facebook, Twitter, Instagram and YouTube @tapeatale. Excuse me, भैया, excuse me. बोले मैडम। मेन्यू में क्या है? मेन्यू में सीन अनसीन है, पॉडकास्ट है, ऑनकोर्स है, साइरस है, मेड इन इंडिया, रीडिस्कवरी प्रोजेक्ट, एम्पावरिंग सीरीज, सेक्स वैक्स है, आईवीएम लाइक्स है, सिंप्लीफाइड है, कीपिंग इट क्वियर है, ड्रिंक्स एंड डेस्टिनेशंस है, माय नेबर ज़करबर्ग है और द फैन गैराज है। आपको क्या चाहिए? एक बार रिपीट कर देंगे क्या? रिपीट नहीं करता हम, आप जाओ आईवीएमपॉडकास्ट.com पे और सुनो ये सब, या फिर डाउनलोड करो उनका ऐप, सब आपकी उंगलियों पे।